बस स्टैंड पर एक बस कई दिनों से खड़ी हुई थी। एक बड़ा तोता उस पर अपना घोंसला बनाता है, फिर उसी घोंसले में अंडे देता है। फिर कुछ दिनों में अंडे से नन्हे चूजे निकलते हैं। तोता खुश था। एक दिन तोता दाने लेने जाती है, तभी अचानक बस चल पड़ी और काफी दूर निकल गई। जब तोता आता तो वह देखती है कि बस वहां नहीं होती है। तोता अपने बच्चों को हर तरफ ढूंढने लगती है। बस जा चुकी थी। तोता उदास एक पेड़ पर बैठी होती है, तभी वही बस स्टैंड पर वापस आती है और तोता खुश हो जाती है। और फिर तोते ने अपना घोंसला पेड़ पर बना लिया और तोता रोने लगा क्योंकि आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।